क्या मैं खराटे दे रही थी? हेलो फ्रेंड्स, अक्सर जिन लोगों को खराटे आते हैं उन्हें इस बात की जानकारी नहीं होती है कि वो रात में सोते वक्त कितने ज़ोर से खराटे देते हैं। जो उनके साथ सोए होते हैं उनकी नींद डिस्टर्ब होती है। एंड खराटे यानी कि स्नोरिंग वैसे तो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों को खराटे आते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ये एक बहुत ही सीरियस हेल्थ इशू है, एक बहुत ही गंभीर समस्या। क्योंकि खराटे रहने की वजह से पर्सन की खुद की नींद तो डिस्टर्ब होती है, साथ में जो लोग सोए होते हैं ये उनको भी सोने में डिफ़िकल्टी प्रोड्यूस करता है। और 40% तक मैरिड कपल सिर्फ खराटे की वजह से साथ नहीं सो पाते हैं, और यहाँ तक कि खराटे की वजह से लोगों की शादियाँ तक टूट जाती हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा है, क्या आप जानते हैं खराटे लेना आपके लिए जानलेवा भी हो सकता है? जी हाँ, स्नोरिंग यानी कि खराटे आना एक सीरियस प्रॉब्लम, स्लीप एपनिया का एक सिम्टम है। तो आज इस वीडियो में जानेंगे कि क्या होती है स्नोरिंग की वजह, क्यों हम खराटे लेते हैं, और साथ ही ये भी डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप अपनी स्नोरिंग की प्रॉब्लम को, इस खराटे को दूर कर सकते हैं और अच्छी नींद सो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं क्या होती है खराटे आने की वजह। जब हम सोते हैं तो नींद की शुरुआत में हमारी बॉडी की सारी मसल्स को रिलैक्स कर दिया जाता है। तो जब हमारे एयर पैसेज होता है उन मसल्स को भी रिलैक्स कर दिया जाता है। तो जब एयर पैसेज बहुत ज़्यादा सकरा हो जाता है तो हमें सांस लेने में परेशानी होती है, एक फोर्स लगाना पड़ता है और नींद में आपका मुंह खुल जाता है। और जब आप मुंह से सांस लेने लगते हैं तो जो आपके एयर पैसेज के पीछे वाली दीवार पर कुछ सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं, एयर के वहाँ से गुजरने के दौरान उससे आवाज़ होती है क्योंकि उसमें वाइब्रेशंस होते हैं, और इसी को हम कहते हैं खराटे। तो खराटे क्या है? जब हम मुंह से सांस लेने लगते हैं रात में, क्योंकि हमारा एयर पैसेज बहुत ज़्यादा सिकुड़ गया है, नाक से हम ठीक से सांस नहीं ले पा रहे हैं, तो हम मुंह से सांस लेने लगते हैं। और मुंह से जब सांस अंदर और बाहर जाती है तो जो हमारे गले में, थ्रोट में कुछ सॉफ्ट टिश्यूज़ हैं, उनसे एक तरह की वाइब्रेशन की आवाज़ आती है, और उसी को हम खराटे कहते हैं। एंड जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ज़ोर से खराटे आने की प्रॉब्लम है उनके लिए एक वार्निंग साइन हो सकता है, क्योंकि ये एक स्लीप एपनिया का इंडिकेटिव सिम्टम है। जिन लोगों को स्लीप एपनिया होता है वो लोग बहुत ज़ोर से खराटे लेते हैं और रात में उनकी कई बार नींद डिस्टर्ब होती है। रात में सोते वक्त उनको कई बार उनकी नींद टूटती है और उनको ऐसा लगता है कि जैसे वो सांस नहीं ले पा रहे हैं। और स्लीप एपनिया के कई केसेस में जब व्यक्ति डीप स्लीप स्टेट में होता है और वो जाग नहीं पाता तो उसकी सोते में डेथ भी हो जाती है। और इसीलिए जो लोग स्नोरिंग करते हैं, यानी जिन्हें बहुत ज़्यादा खराटे आते हैं, उन्हें इससे सीरियसली लेना चाहिए और इसको ओवरकम करना चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं कि किस तरह से हम स्नोरिंग को ओवरकम कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा खराटे आते हैं तो इसका क्या इलाज है, किस तरह से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। तो पहले बात करेंगे इसका ट्रीटमेंट क्या है, और इसके बाद बात करेंगे कि किस तरह से हम अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के थ्रू भी स्नोरिंग को ओवरकम कर सकते हैं। स्नोरिंग का जो सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट अवेलेबल है वो है CPAP थेरेपी। ये एक तरह की प्रेशर थेरेपी होती है, एक डिवाइस होती है जिसको हम PAP डिवाइस कहते हैं। PAP का मतलब होता है पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। उसमें इस डिवाइस से आपके एयरवे में बहुत तेज़ एयर प्रेशर बनाया जाता है, जिससे आपका जो एयरवे होता है वो खुल जाता है, जिससे ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम ओवरकम हो जाती है। एंड इसके अलावा कुछ केसेस में सर्जरी भी रिकमेंडेड होती हैं, जिसमें बेसिकली जो एयर पैसेज की मसल्स हैं उनको हटाया जाता है सर्जरी के थ्रू, या फिर अगर टॉन्सिल्स बहुत बड़े हुए हैं तो टॉन्सिल्स को रिमूव किया जाता है, जिससे जो एयर पैसेज है, आपके सांस की जो नली है वो खुल जाती है और आप ठीक से सांस ले पाते हैं, स्नोरिंग से ओवरकम कर पाते हैं। तो ये तो कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट है। इसके अलावा अगर हम लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की बात करें तो बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हम खुद भी करें तो हम अपनी स्नोरिंग की प्रॉब्लम को बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि नंबर 1, बॉडी वेट को कंट्रोल करें, उसको कम करें। अक्सर ये देखने में आता है कि जो स्नोरिंग की प्रॉब्लम है वो मोटे लोगों में ज़्यादा होती है। हालांकि पतले लोग भी खराटे ले सकते हैं। स्नोरिंग की प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है और किसी भी एज में भी हो सकती है, लेकिन अक्सर ये देखने में आया है कि स्नोरिंग की प्रॉब्लम मोटे लोगों में ज़्यादा होती है। एंड स्पेशली ऐसे लोग जिनके थ्रोट में, यानी कि गले पर, गर्दन में
या चेहरे पर बहुत ज़्यादा फैट डिपॉजिशन होता है। उसकी वजह से जब वो सोते हैं तो जब मसल्स रिलैक्स होती हैं तो फैट का एक वेट, एक प्रेशर उनके एयर पैसेज में पड़ता है, जिससे जो उनका सांस लेने का रास्ता है वो बहुत ज़्यादा सकरा हो जाता है। और इसीलिए सजेस्ट किया जाता है कि अगर आप खराटे लेते हैं तो आप अपने वेट को रिड्यूस करके, वेट कंट्रोल से भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम को ओवरकम कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट फैक्टर इज़ अल्कोहल, शराब। जो लोग रात में सोने से पहले अल्कोहल इंटेक करते हैं, शराब पीते हैं, उन लोगों को भी खराटे की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि हम सबको पता होना चाहिए कि अल्कोहल वैसे एक डिप्रेसेंट है और ये हमारी मसल्स को बहुत ज़्यादा रिलैक्स कर देता है। एक तो नॉर्मली जब हम सोते हैं तो मसल्स रिलैक्स होती हैं, मसल्स फैलती हैं, और शराब की वजह से हमारी मांसपेशियाँ और भी बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाती हैं, फैल जाती हैं, जिससे जो एयर पैसेज होता है वो बहुत ही ज़्यादा सकरा हो जाता है, सिकुड़ जाता है और सांस लेने में परेशानी होती है, तो मुंह से सांस लेनी पड़ती है और फिर स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। और इसीलिए डॉक्टर्स हमेशा स्नोरिंग के केसेस में आपको ये सजेस्ट करेंगे कि अगर आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम है और बहुत ज़्यादा तेज़ आप खराटे लेते हैं, आपका वेट भी ज़्यादा है, तो आप रिस्क पे हैं, आपको सोने से पहले अल्कोहल इंटेक बिल्कुल नहीं करना चाहिए। एंड इसके बाद नेक्स्ट फैक्टर इज स्लीपिंग पोजीशन। आप किस पोजीशन में सोते हैं। अक्सर देखने में आता है कि सीधे जो लोग सोते हैं उनको स्नोरिंग प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। अगर आप करवट लेके सोते हैं तो आपको उतने ज़्यादा खराटे नहीं आते हैं, और इसका रीज़न ये है कि जब आप सीधे सोते हैं तो आपकी गर्दन, आपके फेस, इवन आपकी जो टंग होती है, उसका सारा जो प्रेशर होता है, जब सारी मसल्स रिलैक्स होती हैं तो सारा प्रेशर आ जाता है एयर पैसेज पे, तो एयर पैसेज बहुत ज़्यादा सकरा हो जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में परेशानी होती है और स्नोरिंग होती है। इसीलिए सजेस्ट किया जाता है कि अगर आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम है तो आप सीधे नहीं सोएं, आप करवट लेके सोएं। एंड इसके अलावा एक और रीज़न है टॉन्सिल्स। जिन लोगों के टॉन्सिल्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं उनका भी जो एयर वे है, एयर पैसेज है, वो सकरा हो जाता है। और अगर टॉन्सिल्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो इस केस में डॉक्टर्स सर्जरी रिकमेंड करते हैं, जिससे सर्जरी के थ्रू टॉन्सिल्स को हटाया जाता है और एयर पैसेज को चौड़ा किया जाता है। एंड इसके अलावा कफ एंड कोल्ड की सिचुएशन में भी जब आपका एयर पैसेज में कफ जमा हो जाता है, उस समय भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं, क्योंकि आप ठीक से सांस नहीं ले पा रहे हैं, जो आपका एयर पैसेज है वो सकरा हो जाता है। तो आपने नोटिस किया होगा कि जब आपको कफ एंड कोल्ड होता है या कोई इन्फेक्शन होता है जिसकी वजह से आपका एयर पैसेज बंद सा हो रहा है, आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है। दिन में तो हम मैनेज कर लेते हैं, लेकिन जब रात में हम सोते हैं सारी मसल्स और ज़्यादा रिलैक्स होती हैं, तब हालत बहुत बुरी हो जाती है। और कई लोग इसीलिए जब कफ एंड कोल्ड की सिचुएशन में या किसी इन्फेक्शन की वजह से रात में ठीक से सांस नहीं ले पाते हो तो उन्हें सोने में भी परेशानी होती है। एंड वन मोर इम्पॉर्टेंट फैक्टर इज़ कि स्नोरिंग की प्रॉब्लम वैसे तो किसी भी एज में हो सकती है। छोटे छोटे बच्चे भी स्नोरिंग करते हैं और वो बहुत ज़्यादा क्यूट भी लगते हैं, लेकिन स्नोरिंग की प्रॉब्लम ओल्ड एज में ज़्यादा होती है। एंड आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन वैल्यूबल लगी होगी। आप इस इन्फॉर्मेशन को अपनी लाइफ में भी अप्लाई करिए एंड उन लोगों के साथ शेयर करिए जिन्हें बहुत ज़्यादा स्नोरिंग की प्रॉब्लम है। आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट टाइम फिर एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में मिलते हैं। टिल देन गुड बाय, थैंक्स फॉर योर टाइम एंड कीप वॉचिंग।